स्वास्थ्य और सुरक्षा उद्देश्य कोविड-19 के प्रकोप के कारण तेजी से द्वारा जारी की गई यात्रियों को सूचित किया जाता है कि यात्रियों और उनके बीच में परस्पर वार्तालाप कम से कम रखा जाएगा, जो कि सुरक्षा को देगा। सामाजिक दूरी से संबंधित सरकारी निर्देशों को ध्यान में रखते हुए आपसे निवेदन है कि आप हर समय अपनी निर्धारित सीट पर ही बैठे रहें और हर समय मास्क पहने रखें। सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए आपको सलाह दी जाती है कि अक्सर अपने हाथ धोएं या सैनिटाइज करें और अपने चेहरे को ना छुएं। ध्यान रखें कि तकिए, कंबल और अखबार की व्यवस्था नहीं है। यदि आप शौचालय का इस्तेमाल करना चाहें तो कृपया शौचालय और गेट के आसपास भीड़ न लगाएं। शौचालय के बाहर केवल एक ही यात्री के मौजूद होने की अनुमति है। आपकी सुविधा के लिए प्रत्येक शौचालय में हैंड सैनिटाइजर रखें। कृपया कैबिन में चलना फिरना कम से कम रखें। सभी यात्रियों से अनुरोध है कि यात्रा के दौरान